हेलो दोस्तों, हैप्पी दीपवली, हैप्पी दीपवली, वन सगेंड, आज है तेहवार दीपवली का, और जैसा कि आपको नजर आ रहा होगा, चारों तरप ये रोना की रोशनी देखकर, विकोज ये तेहवार, दीपवली का तेहवार, अधेरे में पिरकास, पटाखों का तेहवार, और उजवल, खुसी का तेहवार है, और मैं बैठा हूँ, विनायकपुर, कानपुर की एक पार्क में, और मैं आपको दिखाता हूँ, कानपुर, विनायकपुर का ये मंजर, कैसा है दीपवली में, ये कानपुर का तेहवार, छो कि ये कानपुर में मेरी पहली दीपवली है, तो देखते हैं, कि कानपुर के लोगों में, दीपवली के प्रती कितना जुनून है, कितना उत्सा है, यहां के पटाखों और बमों में कितनी दम है, तो देखते रहिए, मेरे यानी सर्वेस के साथ, क्वान से वाली पटागे हैं देखा रहा यारे कि पर अधिया कि अधिया कि अधिया ना इन दसका दसपे कानपुर का इसपेसल एक शोड़ीई खड़ी हरा का शोड़ीफेर कोटा सब्दी है अस्वारा लग रहा आस्मान में कास्मान आज तो आस्मान रंगा हुआ इस देखिये कानगा आस्मान इस कानग की आस्मान आज तो आज अज तो आज तो आज जै कि आ लगी माहो लेवाई दो पटावरां को प्रकास में हो पटाव कानपर की आतिस्वाजी देखके आपको मजा है तो बताना भाई हो जरूर कमेंट करना कानपर की आतिस्वाजी आपको कैसी लगी कानपर या दä 살े, कर दो कि आतिस्वानी तो कि चरिया होगी ह। झाल झाल कानपुर की गलियों में आपका स्वागत है ये भव सजावट देखते ही बनती है आज कानपुर अलग ही अंदाज में रंगा हुआ है चारों तरब पटाखों की आवाज से ये गलियां गुल जार है ये गली है विनायक पुर कानपुर की और आदीपवली दो हजार इकीस का दिन अलग ही अंदाज में अलग ही प्रकास में प्रकास मान है यदि कानपुर की आतिस बाजी कानपुर की सजावट कानपुर का ये प्रकास आपको आपके दिल को छूलें तो जरूर लाइक कमेंट करें और बताएं कैसा है कानपुर दीपवली का माहौल कि अज़ कानपुर अलग ही अंदाज में हैं ये कानपुर में मेरी पहली दीपवली है और आम सोर मुझे बहुत पसंद आई हैं और यकीन है आप सबको भी बहुत पसंद दे होंगे गाएं तही देना ख़ाएं ये हमारी संस्क्रिती है कि हम दीपावली में प्यूड़ों को अपने वाहनों को सब को पिरकास मान करते हैं सब का आधर करते हैं ये मंदिर का मुंडेरी देवी मंदिर का भब नजारा है हेलो दोस्तो आप सबी को हैपी दीपावली की बहुत-बहुत सुबकाव नआएं सबी को ये दीपावली बहुत-बहुत मुबारख हो और ये दीपावली आप लोगों के परिवार में खुसियां लाएं, समरत दी लाएं और इसी तलहे आपके प्रकास बना रहे आपकी जिन्दगी में यो ही प्रकास बना रहे यो ही जग मगाता रहे